So today we are going to study a very new topic, that is the contribution of romanticism. Okay, so what is romanticism? It is actually a cultural movement. It was actually a cultural movement which was enforced the idea of pride and nationalism. When I say the revolution, it's not always about, you know, weapons and bombs and grenades or the weapon of mass destructions. Sometimes it is the poetry, sometimes it is the emotions, it is the sentiment, the stories, the folk, the dances and all. So the sense of revolution is to bring a change, no matter what medium you are selecting to bring a revolution. So as I said, it was a cultural movement which was enforced the idea of pride and nationalism. So see, in this scenario, this concept was drawn or taken by the sense of poetism, nationalism by songs, stories, which were fulfilled by heroic gesture. You know, the romantics, all these romantic movements were also emphasized on the emotions and sentiments instead of reason and intellect. They were actually, you know, forcing, or they were trying to bring a change with a very soft and very emotional context. Right? So when I see this whole concept of romanticism, there was a German philosopher in Germany, there was a sort of movement, there was a sort of revolution which was rising up, but this revolution was very different from the earlier revolution. This revolution was made on the concept of romanticism. There was a German philosopher, Johann Gottfried Herder. He believed that the German culture, if you want to see a culture, don't go to the rich people, go to the poor people, go to the common man, because these common man, these poor people, they love to hold their culture very strongly. They believe that the culture has to be saved, the tradition has to be saved, you know. The person Johann Gottfried Herder I'm talking about, he said that if you want to save the culture, just go to the common man. And this was, the common man was said das Volk in the German language. And how he was doing, how Gottfried Herder was trying to conserve the cultural value of Germany, it was through the stories and the folk songs, folk poetries, folk dances, and that the spirit of nationalism was popularized. He believed that if you want to bring a change, go and get connected to the common man, because these common man, these middle people, these lower class people, they actually make a very huge segment. So once a huge segment is under a sort of influence, definitely the change will come easily. So ye hua aapka cultural belief. Ek aata hai isme aapke, two questions could be raised ki how culture played a vital role. So when this question is asked, you have to give example of Germany and Gottfried Herder ka, jisme inhone das Volk ko mention kiya, jisme inhone bataya ki jo culture hai usko agar aap preserve karna chahte hain to aapko common man ke paas jana chahiye, bade gharon mein culture preserve nahi hote hain. Theek hai, usi tarike se aata hai language ki jab hum baat karte hain to hamare paas एक एग्जांपल आता है पोलैंड का. पोलैंड एक ऐसा यू नो इंडिपेंडेंट कंट्री था. पोलैंड जो है उस समय इंडिपेंडेंट नहीं था, क्योंकि रैप मींस रशिया, ऑस्ट्रिया और प्रूशिया, इन्होंने क्या किया था, पोलैंड को क्या किया था, स्लाइस कर लिया था, इनको बांट के अपने पास रख लिया था. लेकिन जो कॉन्सेप्ट था रशिया का, रशिया ऑलवेज वॉन्टेड टू इम्पोज अ सॉर्ट ऑफ लैंग्वेज ऑन इट. रशियंस वर लुकिंग फॉरवर्ड टू यू नो इम्पोज अ लैंग्वेज, जहाँ पे इनका मानना ये था कि जो पोलिश लैंग्वेज है, जो कि पोलैंड की अपनी लैंग्वेज है, उसको सबसाइड कर दिया जाए और क्या किया जाए, जो रशियन लैंग्वेज है उसे इम्पोज किया जाए, उसको इन्फोर्स कर दिया जाए. फॉर दैट व्हाट दे डिड, दे एक्चुअली इम्प्लीमेंटेड जो दिस रशियन लैंग्वेज इन द स्कूल्स, इन द यूनिवर्सिटीज, ऑन द ऑफिशियल ग्राउंड्स ऑल्सो, दे हैव ट्राइड टू मेक द रशियन लैंग्वेज ऑफिशियल. ठीक है, यहाँ पे आप एक टर्म पढ़ेंगे, वर्नाक्यूलर लैंग्वेज. वर्नाक्यूलर लैंग्वेज का क्या मतलब होता है, द लोकल लैंग्वेज, जो आपकी मदर टंग है. तो हो क्या रहा था, यहाँ पे एक और
एक पर्सन, एक सेलिब्रिटी का नाम मेंशन है, कैरल कर्पिंगसी, ठीक है, कर्पिंगसी जो है, कैरल कर्पिंगसी, उन्होंने क्या किया, उन्होंने ही हैज़ टेकन एन इनिशिएटिव टू सेव द पॉलिश लैंग्वेज, ही वॉन्टेड दैट द लैंग्वेज हैज़ टू बी सेव्ड. उनका कहना ये था कि टेरिटरीज कुड बी डिवाइडेड, रीजन्स कुड बी डिवाइडेड, एवरीथिंग कुड बी डिवाइडेड, बट द सोल विच इज़ द लैंग्वेज ऑफ द कंट्री कैन नॉट बी डिवाइडेड एंड कैन नॉट बी सप्रेस्ड बाई द अदर कंट्रीज. सो ही वॉज एक्चुअली ट्राइंग टू मेक दिस पॉसिबल कि बहुत सारे उन्होंने ओपरा हो गया आपका, फोक डांसेस हो गया, पोलोनेज हो गया, मजूरका हो गया, ये वो ऐसे डांसेस होते थे, फोक डांसेस होते थे, फोक सॉन्ग्स होते थे, म्यूज़िक हुआ करता था, जिससे उन्होंने बोला कि नहीं, हमें अपनी जो पॉलिश लैंग्वेज है उसको प्रिजर्व रखनी है. ठीक है, ये तो हुआ आपको रोमांटिसिज्म में, दिस इज़ ऑल यू हैव टू स्टडी, जहाँ पे आपने क्या पढ़ा कि ये एक ऐसा रेवोल्यूशन था जिसमें लोगों के इमोशंस इन्वॉल्व थे, जिसमें वेपन्स इन्वॉल्व नहीं थे, जिसमें कोई ऐसा ब्लडी वॉर नहीं हुआ, लेकिन इसमें क्या था, इसमें इमोशंस को वैल्यू दी गई, लोगों को बताया गया कि कल्चर को रखना क्यों इम्पॉर्टेंट है, लैंग्वेज क्यों इम्पॉर्टेंट है, और उसको ही प्रिजर्व रखने के लिए बहुत सारे मेथड को बहुत सारे फिलोसोफर्स ने, सोशल जो आपके रिफॉर्मर्स होते हैं, जो इंटेलेक्ट होते हैं, इन सारे लोगों ने क्या किया, ये सारे मूवमेंट्स चलाए और लोगों को अवेयर किया. नाउ कमिंग ऑन द इकोनॉमिक हार्डशिप, हंगर एंड पॉपुलर रिवॉल्ट्स, दिस टॉपिक इज़ अ वेरी विविड टॉपिक, वेरी इंपॉर्टेंट, बिकॉज इन 1830 द होल यूरोप वॉज सफरिंग फ्रॉम द नो poverty, it was suffering from the overpopulation, the rural areas were not structured well. यहाँ पर क्या हो रहा था, 1830 एक ऐसा एरा था, ये कैसा समय था, when the whole Europe was under a economic hardship, जहाँ पर economy crash हो रही थी, जहाँ पर economy जो है, jobs जो हैं, चाहे वो मैन्युफैक्चरिंग में हो, वो सर्विस इंडस्ट्री में हो, वो किसी भी जगह जहाँ पे जॉब अपॉर्चुनिटीज़ ग्रो करती हैं या जेनरेट होती हैं, वो सब क्या हो गया था, ब्लॉक हो गया था. अब पूरे यूरोप में कहीं भी जॉब्स नहीं थी, लेकिन क्या हो रहा था, पॉपुलेशन बढ़ रहा था, यू नो द पीपल फ्रॉम रूरल एरियाज़ वो माइग्रेटेड टू द सिटीज़ इन सर्च ऑफ जॉब, एंड नेक्स्ट वॉज दिस एग्रेवेटेड ऑफ द प्रॉब्लम ऑफ अनएम्प्लॉयमेंट, there was no employment, people utni job nahi thi jitna population badh raha tha. In town areas also the small producers had to face stiff competition from imports of machine made goods from England, where industrialization had started in the mid 18th century. That was a very major point. Next was, there was a point when it was particularly so in the textile industry. The peasant groaned under the heavy burden, you know, the feudal dues and the obligations. Isi ki continuation mein 1838 mein there was a great economic hardship in Europe and poor grain harvest, the appearance of a bleat, an extremely serious disease in the potato crop and generally depressed economic condition across much of Europe in 1945 to 1946 led to rise in the food prices and unemployment. So including these many points, we could get to know that how everything was crashing. The economy was crashing, there was no industrialization, people were dependent on the handmade things. But what happened, the machine made things which were coming from the England, it was more in demand and it was less in price, so definitely people would tend to purchase those stuffs only. So that is how the local markets, you know, the local industry holders, they were actually shrinking down, their demand was shrinking down. इसी में क्या हुआ भाई, अब इतना सारा हुआ, इसी में क्या हुआ कि हुआ आपका एक फूड प्राइस अप हुआ. ठीक है, पहले ही लोगों के पास जॉब नहीं थी, ठीक है, अब उनके पास क्या हो गया, पैसे नहीं थे, जॉब नहीं थी, पैसे नहीं थे, कोई दूसरा बिजनेस नहीं था, खाना सबको चाहिए था, और फूड प्राइसेस क्या हो गई, फूड प्राइसेस बहुत ज़्यादा बढ़ गई. तो इसकी वजह से क्या होने लगा, लोगों के अंदर बहुत ज़्यादा गुस्सा आने लगा. यू नो दीज पॉलिटिकल एंड इकोनॉमिक कंडीशंस लेड टू द आउटब्रेक ऑफ रेवोल्यूशंस इन यूरोप, एंड यू नो व्हाट, द ईयर 1848 अगेन विटनेस्ड
another round of revolution. ठीक है, one revolution was done in 17th century, another was done on 1848, and that food shortage and unemployment brought the population of Paris out in the street. So there was a barricading, the Louis Philippe was forced to flee. When Louis Philippe ने देखा कि फिर से वही होने वाला है, और उन्होंने सोचा कि इसके पहले जो राजा थे उनके साथ क्या हुआ था, उनको मार दिया गया था, तो लुई फिलिप ने सोचा भाई ये इतना गुस्सा है लोगों के बीच, वो हमारे साथ भी ऐसा ही करेंगे. लुई फिलिप क्या हो गए, वो भाग गए, और इस तरीके से क्या हो गया, फिर से एक बार यहाँ पे कोई भी नहीं बचा जो कि कंट्री को कंट्रोल करता. और उस टाइम पे जो नेशनल असेंबली है वो फिर से आई, और उन्होंने कहा कि हम आपको ये मैटर को सॉर्ट आउट करेंगे, और उन्होंने कुछ रूल्स बनाए जिसमें ये कहा गया कि जो 21 ईयर अबव हैं उनको राइट टू वर्क होगा, और नेशनल वर्कशॉप्स बनाई गई वेयर दे वर सेट टू प्रोवाइड एम्प्लॉयमेंट. राइट, ये सारा तो हो रहा था. इसी बीच सिलेसिया जो कि इटली में था, यहाँ पे क्या हुआ, जो वीवर्स थे, जो पुअर वीवर्स थे, वो क्या करते थे, उनको उन कॉन्ट्रैक्टर एक थे, और कॉन्ट्रैक्टर ने कहा कि भाई आप एक काम करें, आप जो प्रोडक्शन है प्रोडक्शन को आप रोकिए नहीं, और जो स्टफ़ है आप उसको बनाते रहिए, रॉ मटेरियल्स का सप्लाई वो कॉन्ट्रैक्टर कराते रहे, और उन्होंने बहुत सारा ऑर्डर प्लेस किया. ठीक है, सो द कॉन्ट्रैक्टर हैड रिड्यूस, सी इन दैट केस व्हाट हैपेंड वाज द विलेज वीवर्स दे वर वेरी हैप्पी एंड दे फाउंड कि चलो ठीक है भाई हम इसको कर लेते हैं, इसको हम प्रोडक्शन जो है उसको हम नहीं स्टॉप करेंगे, वील कीप ऑन डूइंग द प्रोडक्शन थिंग. बट इन दैट कंटिन्यूएशन व्हाट हैपेंड, द पर्सन द कॉन्ट्रैक्टर वॉज actually made a false promise. The contractor reduced the payment and he reduced the what to say the product the final product. उन्होंने क्या किया, ये भी जो wages थे उसको भी बहुत कम कर दिया, और जितना भी finished good था उसको भी लेने से मना कर दिया, उन्होंने बोला कि इसका demand नहीं है. So this was extreme of the exploitation and weavers came together and उन्होंने फिर क्या किया, they went to the contractor's place and they tried to catch him but he left the place. Finally army involved हुई, यहाँ पे 11 weavers जो हैं वो मार दिए गए. ठीक है, इतना सारा यहाँ पे हो रहा था. ये कब हो रहा था, ये उस एरा में हो रहा था जबकि पूरा जो आपका यूरोप है वहाँ पे क्या था, यूरोप में था इकोनॉमिक हार्डशिप. इकोनॉमिक हार्डशिप का रीज़न क्या था, पहला रीज़न ये था पॉपुलेशन वाज इंक्रीजिंग, सेकंड रीज़न द रूरल पीपल वर माइग्रेटिंग फ्रॉम देयर प्लेसेस इन टू सिटीज फॉर द सर्च ऑफ जॉब, थर्ड वाज द ह्यूज ह्यूज प्रॉब्लम ऑफ अनएम्प्लॉयमेंट, फोर्थ वाज the small producers had faced a very stiff competition from the import of machine made goods from England. Another was the textile industry was shrinking down. Another reason was the peasant were groaned under the heavy burden of still the feudal dues. Unke paas abhi bahut sare tax pay karne ko the. Isi pe cherry on the cake kya इस क्या एक ऐसा मोमेंट था जिसने चेरी ऑन द केक का काम किया, वो ये था कि जो फूड प्राइसेस हैं वो बहुत ज़्यादा बढ़ गई. तो ये सारा जो रीज़न था इसकी वजह से, जो पूरा यूरोप था वो एक इकोनॉमिक हार्डशिप से गुजर रहा था जिसमें कि लोग बहुत ज़्यादा परेशान थे. और अगेन दैट वाज द टाइम व्हेन अ न्यू रेवोल्यूशन वाज रेडी टू स्टार्ट एंड पीपल वर नॉट नाउ in the mood of you know taking any shit from the administration or from the king. तो अभी इसमें क्या हुआ, अब इसको हम एक बार और देख लेते हैं. जो जब हम मिडिल क्लास की बात कर रहे हैं, जो मिडिल क्लास लोग थे उन्होंने वो सारे असेंबल हुए, जो पुअर वर्कर्स थे वो किस बारे में बात कर रहे थे, वो बात कर रहे थे अनएम्प्लॉयमेंट के बारे में. वो कह रहे थे कि हमें हमारा भाई वेजेस मिलने चाहिए खाने के लिए. लेकिन जो मिडिल क्लास था, मिडिल क्लास मतलब ये वो क्लास था जिसने कि अब बहुत ज़्यादा ग्रोथ कर ली थी, जिसमें इकोनॉमिक ग्रोथ हो गई, जिसमें इंटेलेक्चुअल ग्रोथ हो गई, जिसका एजुकेशन बहुत स्ट्रांग हो गया. तो अब ये जो मिडिल क्लास है इसको ये बात समझ में आई कि ये हमारे लिए इम्पॉर्टेंट है कि हमें फुल डेमोक्रेसी मिले. हमें अब ऐसा नहीं है कि सिर्फ जॉब मिल जाए और ये सब बिज़नेस करने का परमिशन मिल जाए. अब ये चाहते थे कि हमें पूरी डेमोक्रेसी मिलनी चाहिए, डेमोक्रेटिक राइट्स मिलने चाहिए. एंड इन द जर्मन रीजन अ लार्ज नंबर ऑफ पॉलिटिकल एसोसिएशंस हुज मेंबर्स वर ड्रॉन फ्रॉम मिडिल क्लास प्रोफेशनल्स एंड बिजनेस एंड प्रॉस्परस
people, they came together in the city of Frankfurt and decided to vote for an all German National Assembly. आपको याद होगा France National Assembly, French National Assembly जो बनाई गई थी उसी से जर्मन नेशनल असेंबली जो है जर्मनी को भी एक मोटिवेशन मिला था, जर्मनी को भी एक इंस्पिरेशन मिली थी जब फ्रांस रिवॉल्यूशन हुआ था. तो अब लोगों ने वहाँ पे जर्मन असेंबली बनाई जिसमें 831 लोगों को इलेक्ट किया गया. दे वर द रिप्रेजेंटेटिव्स एंड टू कंडक्ट द मीटिंग दे मेट एट सेंट पॉल चर्च. सेंट पॉल चर्च में अब ये सारे लोग गए और इन्होंने क्या कहा, इन्होंने कहा कि भाई हमें हमारे राइट्स चाहिए, हमें भी कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की चाहिए. लेकिन जो फ्रेडरिक विलियम फोर्थ थे, जो किंग ऑफ पर्शिया थे, उन्होंने मना कर दिया. उन्होंने कहा ऐसा हम कुछ भी नहीं करेंगे. और फिर क्या किया गया, फाइनली विद द हेल्प ऑफ आर्मी, विद द हेल्प ऑफ अदर नो वेपन्स एंड मास्किलो स्ट्रेंथ, ये जो रेवोल्यूशन था इसको ख़त्म कर दिया गया. ठीक है, सो दैट इज़ हाउ दिस होल थिंग हैपेंड. ये पूरा रेवोल्यूशन हमने पढ़ा. नेक्स्ट पॉइंट हम पढ़ेंगे वो आपकी दूसरी ऑडियो में होगा. थैंक यू.